जय माता दी। मैं कमल अग्रवाल भगवती सागर चैनल के नए वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। इससे पहले वीडियो में वात प्रकृति के बारे में बताया गया था। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो जरूर देखें, उसका लिंक नीचे कमेंट बॉक्स में दे रहा हूं। इस वीडियो में हम आपको कफ प्रकृति के बारे में विस्तार से बताएंगे। हर एक इंसान की एक खास प्रकृति होती है। अधिकांश लोगों को अपनी प्रकृति के बारे में कोई अंदाजा नहीं होता है, जबकि आप अपनी आदत और स्वभाव के आधार पर बहुत ही आसानी से अपनी प्रकृति जान सकते हैं। तो चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। कफ दोष। कफ दोष पृथ्वी और जल इन दो तत्वों से मिलकर बना है। पृथ्वी के कारण कफ दोष में स्थिरता और भारीपन, और जल के कारण तेली और चिकनाई वाले गुण होते हैं। यह दोष शरीर की मजबूती और इम्यूनिटी क्षमता बढ़ाने में सहायक है। कफ लगभग जनवरी से मार्च में संचित होता है और अप्रैल से जून में कुपित होता है। कफ शरीर को पोषण देने के अलावा बाकी दोनों दोष वात और पित्त को भी नियंत्रित करता है। कफ की कमी होने पर ये दोनों दोष अपने आप ही बढ़ जाते हैं। इसलिए शरीर में कफ का संतुलित अवस्था में रहना बहुत जरूरी है। आयुर्वेद में कफ दोष से होने वाले रोगों की संख्या करीब 20 मानी गई है। कफ के गुण। कफ भारी, ठंडा, चिकना, मीठा, स्थिर और चिपचिपा होता है। यही इसका स्वाभाविक गुण है। इसके अलावा कफ धीमा और गीला होता है। कफ प्रकृति की पहचान कैसे करें अपन? कफ दोष के गुणों के आधार पर ही कफ प्रकृति के लक्षण नजर आते हैं। जैसे कि भारीपन के कारण ही कफ प्रकृति वाले लोगों की चाल धीमी होती है। शीतलता गुण के कारण उन्हें भूख, प्यास, गर्मी कम लगती है। कोमलता और चिकनाई के कारण कफ प्रकृति वाले लोग गोरे और सुंदर होते हैं। किसी भी काम को शुरू करने में देरी या आलस करते हैं। यह स्थिरता वाले गुण के कारण होता है। कफ प्रकृति वाले लोगों का शरीर मांसल और सुडौल होता है। त्वचा त्वचा चिकनी और पानी में भिगी हुई सी लगती है। मल में चिकनापन और आहों का आना हो सकता है। कफ प्रकोप के कारण मीठे, खट्टे और नमकीन, ठंडे और भारी पदार्थ का अधिक सेवन करने से कफ बढ़ता है। जैसे मांस मछली का अधिक सेवन, मीठा नारियल, सिंघाड़ा, घी, दूध, चीनी, नमक आदि का सेवन ज़्यादा करना, फ्रिज का ठंडा पानी पीना, आलसी स्वभाव और रोज व्यायाम नहीं करना। कफ दोष से बचने के उपाय। कफ प्रकृति वाले लोगों को कड़वे, चरपरे, कसैले, रसिक भोजन करना चाहिए। उपवास और रात को देर से भोजन नहीं करना चाहिए। व्यायाम करना जरूरी है और दिन में नहीं सोना चाहिए। इनको गर्म पानी पीना चाहिए और गर्म पानी से ही नहाना चाहिए तथा धूप स्नान भी करना चाहिए। तेल से शरीर की मसाज करें। जौ की रोटी, सरसों तेल, अलसी, मूंग, नया शहद, टिंडे, करेले और गाजर का सेवन करना चाहिए। सब्जियों में पालक, पत्ता गोभी, शिमला मिर्च, मटर, आलू, मूली, चुकंदर, खीरा, लहसुन, प्याज, अदरक, बेल और सूखे मेवे आदि का सेवन करें। छाछ और पनीर का सेवन करना चाहिए। सभी तरह की दालों को अच्छे से पकाकर सेवन करें। कफ की कमी। कफ बढ़ जाने से तो समस्याएं होना आम बात है, लेकिन क्या आपको पता है कि कफ की कमी से भी कुछ समस्याएं हो सकती है? जी हाँ, यदि शरीर में कफ की मात्रा कम हो जाए तो निम्नलिखित लक्षण नजर आते हैं। शरीर में रूखापन, शरीर में अंदर से जलन महसूस होना, फेफड़ों, हड्डियों, हृदय और सिर में खालीपन महसूस होना, बहुत प्यास लगना, कमजोरी महसूस होना और नींद की कमी होना। कफ की कमी का उपचार। कफ की कमी होने पर उन चीजों का सेवन करें जो कफ को बढ़ाते हैं, जैसे कि दूध, चावल आदि। गर्मियों के मौसम में दिन में सोने से भी कफ बढ़ता है, इसलिए कफ की कमी होने पर दिन में कुछ देर जरूर सोना चाहिए। कफ दोष की औषधि। सौंठ, पीपर, काली मिर्च, हल्दी, लौंग, मेथी दाना, अजवाइन, सौंफ, जायफल, हींग, मुलेठी, त्रिफला, तुलसी, अमलतास और नीम।
गर्म पानी में नमक डालकर गरारे भी करने चाहिए। दवाई: आंवला चूर्ण 1 भाग 100 ग्राम, काले तिल का चूर्ण 1 भाग 100 ग्राम, वनराज पत्ते का चूर्ण 2 भाग 200 ग्राम। इन तीनों चूर्ण को मिला लीजिए तथा सबके बराबर 400 ग्राम मिश्री पाउडर मिलाकर कांच के बर्तन को घी से चिकना करके भर लीजिए। यह रोज 3 ग्राम खाली पेट गर्म पानी या दूध के साथ सेवन करना चाहिए। इस मिश्रण को कम से कम 3 माह जनवरी से मार्च तक लगातार लेनी चाहिए। ये साल भर भी ले सकते हो और विशेष पथ्य की भी जरूरत नहीं होती है। इस दवाई के लेने से शरीर में अपूर्व शक्ति का संचार होता है और पूरे साल कोई भी बीमारी नहीं होती है और कफ दोष संतुलित रहता है तथा वृद्धावस्था के रोगों से भी बचाव होता है। इस दवाई का कोई भी विपरीत प्रभाव नहीं होगा। आप भी कफ तासीर से परेशान हो तो एक बार ये दवाई बनाकर जरूर लीजिए और आपका अनुभव हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर जरूर कीजिए। हम आपको इस चैनल पर वही दवाइयाँ बताएंगे जो हम प्रयोग में ले चुके होते हैं और जिनका प्रयोग चमत्कारिक प्रभाव हमने देखा है तथा कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। अंत में आपसे निवेदन है कि अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में अपने विचार जरूर लिखें और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और शेयर भी जरूर करिए। जय माता दी।